अकोड़ी ग्राम सभा के ग्राम प्रधान का रोमांस जिले भर में हो रहा वायरल। रंगमंच की महिलाओं के साथ अश्लील हरकत करते डांस करता हुआ संजय कुमार ग्राम प्रधान का वीडियो हुआ वायरल। ग्राम के एक प्रोग्राम में ग्राम प्रधान कर रहे अश्लील डांस, जिनकी लोगों ने वीडियो बनाकर कर दी वायरल। होलागढ़ के अकोड़ी ग्राम सभा के हैं ग्राम प्रधान संजय कुमार। प्रतापगढ़ संवाददाता सूरज वर्मा की रिपोर्ट। देखें पूरी वीडियो। यूडी न्यूज, सच्चाई की आवाज।